हाय दोस्तों, हिचकियां फिर से। चलो इनके पीछे का राज खोलते हैं। ठीक है, तो हिचकियां हम सबको आती हैं, लेकिन क्यों? क्योंकि हमारा डायफ्राम, जो कि फेफड़ों के ठीक नीचे होता है, वो थोड़ा ऐंठने लगता है। जैसे जब हम बहुत तेज खाते हैं, सोडा वगैरह पीते हैं या च्युइंगम खाते हुए हवा निगल लेते हैं। स्ट्रेस या अचानक तापमान बदलना भी इसके लिए जिम्मेदार हो सकता है। और कभी-कभी कोई खास वजह नहीं होती, हिचकियां बस हमें चौंकाना पसंद करती हैं। लेकिन फिक्र मत करो, मेरे पास कुछ झटपट इलाज हैं। अपनी सांस रोककर 10 तक गिनो, ठंडा पानी पियो या एक चम्मच चीनी खाकर देखो। अजीब है ना, लेकिन काम करता है। तो अगली बार हिचकियां तुम्हें अनजान नहीं पकड़ेंगी। जिज्ञासु बने रहो और खोजते रहो। अगले वीडियो में मिलते हैं। बाय।